थैंक यू सर एते सुंदर प्रेजेंटेशन पाई डायरी रे कहे आम रिसेंटली जाइलु ओमफेड सर ओमफेड रे मोर तो भी गोटे प्रिजम्पशन प्रोबेबली दे आर हैविंग मोर देन 60% मार्केट शेयर बट देयर मार्केटिंग डिपार्टमेंट एडमिटेड दैट दे आर हैविंग ए मार्केट शेयर ऑफ 41%. सो अनऑर्गेनाइज सेक्टर रे मिलटा बहुत अधिका अच्छी जोटा डॉक्टर माधव मिश्र पचारुले जे गाई आम देखुने ट्रुली गाई कम देखुचे बट जो जगार अच्छी अच्छी आम एवं इंडस्ट्रियल डायरेक्टर आम जो कंपाइल करूँ आम देखिलु बहुत गुड़े ओडिशा रे ऑर्गेनाइज सेक्टर भी है 6टा 7टा खंडे बड़ बड़ डायरी प्लांट झारसुगुड़ा राउरकेला गोटे कंट्रोल कर जो मैंने भुवनेश्वर भल बेस कले क्षीर गंगा गोटे तोआ मिल्क अच्छी बालेश्वर से बालेश्वर मयूरभंजटा कंट्रोल कर मिल्क मु निमापड़ा प्लांट एवं टेक ओवर होगा गोटे नुआ ऑर्गेनाइजेशन है से मार्केट सेटा इतने आसीनी हार्डली से लेस देन 5% अच्छा बट क्षीर गंगा पेनिट्रेशन बहुत भल बिसाइड दैट अनऑर्गेनाइज सेक्टर में बहुत भल अच्छी आपणकर भुवनेश्वर मो देखिबारे भुवनेश्वर पेरीफेरी रे गिर गाईर बोधे 10टा खंडे फार्म अच्छी जो मानकर 100+ जो मानकर 100+ गाई रखिकी करूछंती से अनऑर्गेनाइज सेक्टरटा अच्छी आउ मिल्क पाउडर आउ ऑलमोस्ट कोठी यूज होउनी ऑलमोस्ट होनी मिल्क पाउडर करूले ओमफेड बहुत वर्ष से बंद कर देइछंती कारण से मिल्क कलेक्शन करि पारुना से जेतिकी करेक्शन करूछंती प्लांट एबे रिसेंटली शिफ्ट हो गला कैपेसिटी के बढ़िला दे आर एक्सपेंडिंग देयर कैपेसिटी ऑफ कलेक्शन सो मिल्क सिक्योर्ड डायरी सिक्योर्ड डायरी भेराइटीज जो बाहरी गलानी दैट इज ऑल्सो सिक्योर्ड आ सार जोटा कहले आई विल डेफिनेटली ट्राए कारण शिक्षा अनुसंधान यूनिवर्सिटी जो एनिमल हजबेंड्री यूनिटार हॉस्पिटल सेक्टरटा ब्यूटीफुल बर ओयूटी नहीं गले आप गोटे जदि कुकुर नौ गाई नौ घंटा घंटा अपेक्षा करा पड़ी बेले बेले प्रोफेसर होना बट ये अवेलेबल अच्छे ब्यूटीफुल एक्सेलेंट मॉडर्न गोटे हॉस्पिटल कर वी कैन यूज देम सार अच्छा सार निश्चय आमको सपोर्ट करेंगे आसच भी से ये चैम्बर मेंबर वी मस्ट डेफिनेटली ट्राए सर एबे सर आम विल गो फॉर पोल्ट्री ब्रॉयलर एंड पोल्ट्री सेक्टर मिस्टर शरत मेहर आमर इंसिडेंटाली मिस्टर शरत मेहर सारस ग्रुप पाटनागढ़ हेडक्वार्टर मो जानवर बोधे ओडिशा रे नंबर 1 हेबे से बिकॉज दे आर इन हैचरी दे आर इन पोल्ट्री आउ आमे आज डाकिचु आज आमर संध्या सेशन में भी ही विल बी द गेस्ट ऑफ ऑनर मोर ताकू विशेष करी जेतले एकू आरंभ कलु आमे ताकू बहुत फोकस करथिलु कारण से गोटे एकदम नुआ कांसेप्ट रे गोटे आणुछंदी आमर जोटा गोटे पोल्ट्री इंडस्ट्री रे जोटा गोटे क्राइसिस थिला गोटे समय रे ब्रॉयलर कुकुडार प्राइस पूरा क्रैश करूथला गोटे समय रे राइज होउथला कार्तिक मास रे बिक्री पड़नथला केतबले आसिलानी आपणकर बार्ड फ्लू तो मार्केट पूरा बर्बाद हो जाउथला से गोटे चिकेन प्रोसेसिंग सेंटर आरंभ कर जोटा दैट विल बी फंक्शनल विदिन ए ईयर ऑलरेडी हैज स्टार्टेड पटनागढ़ आपणकर केएफसी टाइप केएफसी जो प्रोडक्ट एक्जाक्टली से प्रोडक्ट ऊपर कर टेक्निकली एते स्ट्रांग नो से सो आई विल नाउ रिक्वेस्ट मिस्टर शरत मेहर टू एड्रेस से गोटे स्लाइड प्रेजेंटेशन भी आनी बाबूरे हेलो सार जोटा देते लगाओ शरत बाबू आसतु